everyone, how are you friends? Today we are going to see a magical switchword which will help you to change the behavior of a person for the good. Suppose if your person, their behavior is not good towards you, they are very irritated and they used to be very rude with you and they are not having a good communication with you, then you can change the behavior of the person by using this magical switch word. By using the switch word, your person will start to give you attention, they will give you a good communication, there will be in your relationship, and your person will listen to your words and there will be a happy, healthy relationship. It will help to change the behavior towards you for the good. So let us see this magical switch word and how to use this. But before that, if you are new to our channel, don't forget to subscribe, like and share, and don't forget to give the valuable comments in the comment section. So today the magical switch word that we are going to say is, just note down the switch word, it is sweet be elate, walnut tap transform. So this magical switch word, it's very powerful to change the behavior towards you for the good. So how to use this switch word? First thing, you just have to set the intention from which person you want the attention, from which person you want a good communication, from which person you want a healthy relationship. Just think about that person and you just start to chant this switch word as much as you can. So this is the first step. And if you have don't time to chant the switch word, then the second method will be very easy for you. Before going to sleep, you just think about the person from whom you want to have a good behavior towards you for the good. Just think about that person and start to write this switch word 45 times a day, and within 7 days you will see miraculous results. That person will start to listen to your words, their behavior towards you will be very good and there will be a very healthy relationship. This can be done for your person or your friend, any of your close loved ones, for your friend zone. If anybody is not behaving with you properly, they are not having a good communication, they are very rude, at that time you can use this magical switch word so that their behavior towards you will be very affectionate, very loving and very beautiful. So try this, and if you have any doubt you can ask in the comment section. Thank you so much for watching. हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आज हम लोग एक बहुत ही मैजिकल स्विच वर्ड देखने जा रहे हैं. ये जो स्विच वर्ड है ना, ये अगर आपके पर्सन या आपके घर में कोई मॉम डैड या आपके कोई भी फ्रेंड, कोई भी आपके जो लव्ड वंस है, उनके बिहेवियर सडनली अगर आप लोग देखोगे, कुछ लोग कहते हैं ना कि सडन उनके बिहेवियर में चेंजेस आ रही है, कि वो आपसे रूड से बात कर रहे हैं, वो आपको अटेंशन नहीं दे रहे हैं, तो इस तरह की अगर आपके रिलेशनशिप में इन जनरल कोई प्रॉब्लम है, तो ये स्विच वर्ड आपको बहुत ही हेल्प करेगा, ताकि वो जो पर्सन है उनके जो बिहेवियर चेंज करने में आपकी तरफ. तो ये मैजिकल जो स्विच वर्ड है, एक ट्राइड एंड टेस्टेड स्विच वर्ड है, ये आपको विद इन 7 डेज के अंदर इसका रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा. तो चलिए देखते हैं इस मैजिकल स्विच वर्ड और इसको कैसे यूज़ करते हैं. मगर उससे पहले, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा. तो आज ये मैजिकल स्विच वर्ड, जैसे कि कहा कि कोई भी आपके जो बहुत ही अच्छे फ्रेंड हो, या आपके पार्टनर हो, या आपके मॉम डैड हो, कोई भी हो, जो सडनली उनके बिहेवियर में कोई चेंजेस हो, जो आपसे अच्छे से बात नहीं कर रहे हैं, आपके से अच्छे से, वो जो पुरानी वाली उनका जो रिलेशनशिप में आपका जो अच्छा प्यार था वो नहीं है, तो आप लोग ये स्विच वर्ड यूज़ कर उनके बिहेवियर को चेंज कर सकते हो. तो ये स्विच वर्ड है स्वीट बी लेट, वॉलनट टैप
ट्रांसफॉर्म। तो इस स्विच वर्ड को आपको क्या करना है, पहले इसे यूज़ करने से पहले आपको उस पर्सन को सोचना है जिससे आप चाहते हो कि आपका रिलेशनशिप अच्छा हो, चाहे वो मॉम डैड हो या आपके पार्टनर हो या फ्रेंड हो, कोई आपके लव्ड वंस हो, तो उनको पहले आप सोच लेना है। सोचने के बाद कि वो पर्सन आपसे बहुत ही अच्छे से बात कर रहे हैं, अब आपके रिलेशनशिप बहुत ही अच्छा है, इस तरह बस सोच लीजिएगा। उनको सोचने के बाद आपको इस स्विच वर्ड को चैंट करना है, जितनी बार चाहे आप उतनी बार चैंट कर सकते हो, इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, बस आपको चैंट करना है। अगर आपके पास टाइम नहीं है चैंट करने के लिए तो आप सेकेंड मेथड यूज़ कर सकते हो। सेकेंड मेथड ये है कि आपको सोने से पहले आप बस एक नोट ले लीजिएगा और एक रेड या फिर ब्लू पेन ले लीजिएगा। अब आप उस पर्सन को सोच लीजिएगा। अब इस स्विच बोर्ड को 45 टाइम्स अ डे लिखना है। आप खुद देखोगे विद इन 7 डेज आपको वो पर्सन आपसे बहुत अच्छे से बात करेंगे, वो पर्सन आपको पहले तरह ही प्यार करेंगे और वो पर्सन और आपके रिलेशनशिप बहुत ही स्मूथ रहेगा। तो ये मैजिकल स्विच बोर्ड आपको हर रोज़ 45 टाइम्स नोट में लिखना है। ये दोनों टेक्निक में कोई भी एक आप लोग यूज़ कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि आप जिससे कंफर्टेबल हो उससे आपको यूज़ करना, आप जो कि बहुत ही कन्वीनियंट हो उसे आप लोग यूज़ कर सकते हो, ठीक है। कोई भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। और ये स्विच वर्ड आपको गारंटेड रिजल्ट्स विद इन 7 डेज के अंदर आपको दिलाएगा, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।